हे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो ये जो आप देख रहे हैं, मैंने यहाँ पर्स के लिए पानी रखा हुआ है मिट्टी के बर्तन में, क्योंकि मैं गुजरात में हूँ और यहाँ का जो टेम्परेचर है दोस्तों बहुत हाई है, बहुत हीटिंग सी है, बहुत गर्मी है। तो पानी की रिक्वायरमेंट सभी को रहती है, तो मैंने इसके लिए पानी रखा है। इसने पानी पिया और थोड़ा सा भी रेस्ट कर रही है। तो आप भी इस तरीके से दोस्तों कर सकते हैं, अपने टेरिस पे, अपने टेरिस गार्डन में इस तरह से दोस्तों पानी रख सकते हैं किसी भी चीज़ में। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए।